बिहार में अब दरभंगा के बाद आज बुधवार को मधुबनी जिले में झमाझम बारिश शुरू हो गई, जिससे मौसम का मिजाज ही नहीं बल्कि क्षेत्र में रौनकता लौट आई है। बारिश से लोगों को भारी राहत मिली है। फलस्वरूप भीषण गर्मी से अब मुक्ति प्राप्त हुई है। किसानों, आम लोगों के चेहरे भी खिल गए हैं। आम नागरिकों की खुशी से झूम रहे हैं। कृषकों की चिंता कम हुई है। बिहार झारखंड क्राइम 7 न्यूज़ आपको बताए कि बिहार में लोग प्रचंड गर्मी व उमस से कुछ माह से काफ़ी समस्याओं का सामना कर रहे थे, जिन्हें अब पानी की बूंदों ने राहत पहुंचाई है। और इसी राहत को देखते हुए आज संपूर्ण मधुबनी जिला खुशी से खेल उठा। बिहार झारखंड क्राइम 7 न्यूज़ के लिए पवन झा आजाद की ये विशेष रिपोर्ट।